સુરતના વિસ્તારમાં તસ્કરોએ એક જ રાતમાં માં આઠ ગણેશ પંડાલ ને નિશાનો બનાવીને ચોરી કરતાં ભક્તોમાં રોષ ફેલાયો છે સુરતના મૈધરપુરા વિસ્તારમાં તસ્કરોએ એક જ રાતમાં આઠ ગણેશ પંડાલોને નિશાન બનાવીને ચોરી કરતા ભક્તોમાં રોષ ફેલાયો છે મૈદરપુરાના દારૂખાના રોડ પર આવેલ અલગ અલગ ગણેશ પંડાલમાં ગઈ રાત્રી તસ્કરોએ ત્રાટકીને ચાંદીની મૂર્તિ દીવા અને રોકડ સહિતના મુદ્દા ચોરીને ફરાર થઈ ગયા હતા ચોરી કરવા આવેલા તસ્કરો સીસીટીવીમાં કેદ થયા પોલીસે સીસીટીવીના આધારે ગણતરીના કલાકોમાં આકાશુર પર તાંબુ ગોવિંદ દંતાણી સોહેલ સાંઈ દંતાણી નામના બે તસ્કરોની ચોરીમાં ગયેલ મુદ્દામાલ માલ સાથે ધરપકડ કરી છે મેદરપુરા વિસ્તારના દારૂખાના રોડ પર અલગ અલગ આઠ ગણેશ પંડાલોમાં ચોરીનો પ્રયાસ કરવામાં આવ્યો તસ્કરો અલગ અલગ પંડાલમાંથી ચાંદીની મૂર્તિ રોકડ રકમ અને પૂજા અર્ચના માટે રાખવામાં આવેલો સામાન ઉઠાવી ગયા ગણેશ પંડાલમાં ગણેશજીની નાની મૂર્તિને ખંડિત કરવામાં આવી હતી લોકોએ સવારના સમયે ખંડિત મૂર્તિની જગ્યાએ નવી મૂર્તિની સ્થાપના કરી હતી वारदात बनी है ये महिदापुर पुलिस स्टेशन विस्तार में दारूखाना रोड पर पिछली रात लगभग तीन से चार बजे के बीच में एक जाने मानस ने यहाँ पे जो सड़क पर गणपति जी स्थापित हुए हैं उन पंडालों पर चोरी करने की कोशिश की वह अलग अलग पंडालों पर जाकर जो भी कुछ उसको कीमती सामान मिला उसने वहाँ पर चोरी किया और उसी दौरान एक पंडाल को उस तो थोड़ी हानि भी पहुँचाई है पुलिस ने सी सी एनालिसिस किए हैं जो भी वो युवान था उसको आइडेंटिफाई कर लिया गया है उसकी खोज चल रही है और जल्द से जल्द उसको पकड़ा भी जाएगा मेरा लोगों से तो यही आग्रह है कि किसी भी रूमर्स और जो फॉल्स परसेप्शन है उस पर ना जाएं। जो चोर जो है उसकी आ, हमने एनालिसिस की है, उससे हमें पता लग रहा है कि मोस्ट प्रॉब्बली वह हिंदू समाज से ही था तो जिससे हम ये पता कर सकते हैं कि, कि किसी भी धार्मिक श्रद्धा को ठेस पहुंचाने का ऑब्जेक्टिव नहीं था ऑब्जेक्टिव प्योरली चोरी का था और इसको उसी तरीके से देखना चाहिए जो समाज में असामाजिक तत्व होते हैं लुखे होते हैं जिनको सिर्फ मौके का देखना होता है और लोगों की श्रद्धा का इतना नहीं सोचते तो उसने बस चोरी के उद्देश्य से वह आया अलग अलग जगह चोरी की और जैसे कि हमने आज पुलिस जो है वो आयोजकों से भी उन्होंने मुलाकात की है पुलिस प्रशासन ने लोकल धारा सभ्यों ने और जो आयु की टीम है उन्होंने मिलकर बातचीत की है साथ ही में सबने गणपति जी की आरती भी की है सब शांति का माहौल है और लोगों से यही आग्रह है कि किसी भी तरह के रूमर पर विश्वास ना करें ठीक है पंडालों में तक चोरी है लगभग सात से आठ पंडालों में चोरी की है बल लेकिन जो चोरी का जो मुद्दा माल है वो महंगा नहीं है क्योंकि जो पंडाल होते हैं वही श्रद्धा वहाँ फूलों का ही सामान होता है आरती का ही सामान रहता है तो उसमें कुछ भी ऐसा महंगा सामान नहीं रहता बट कहीं ना कहीं लोगों की श्रद्धा जुड़ी होती है तो इसलिए पुलिस ने प्रॉम्प एक्शन लिया है और वो जल्द से जल्द चोर को भी पकड़ लेंगे कैमरामैन सैनिल विरानी साथ विशाल सेठा मानव प्रभा अमरा वीडियो नवी नवी अपडेट मेलवा सब्सक्राइब करो मानव प्रभा न्यूज चैनल ने बेल आइकन क्लिक करो लेटेस्ट वीडियो सौ